तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। मैं आपके साथ हूँ सुदीप्तो। तो गाइस, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि काइन मास्टर से अपना जो वीडियो का साउंड क्वालिटी है वो कैसे हम लोग इम्प्रूव करें। तो इसके लिए हम लोग को ओपन करना होगा अपना काइन मास्टर। और गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे हर वीडियो पे चलता है गिव अवे। तो आप लोगों को गिव अवे में पार्टिसिपेट ज़रूर से ज़रूर करना है। इस वीडियो में भी गिव अवे चल रहा है। तो गाइस, एक प्यारा सा कमेंट नीचे करना, और अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को, और उसके पास बेल आइकन को ऑल करके क्लिक कर देना, जिसकी वजह से हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए गाइस, आज की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। हमें अपना जो काइन मास्टर है वो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको मैं कोई एक वीडियो लेकर दिखाता हूँ जिसका मेरा साउंड का क्वालिटी बहुत ही घटिया है। गाइस, ये देखिए, जिससे आप लोगों को बढ़ के पैसा मिल सकता है। तो गाइस, आप लोगों को इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। और मैं आपको बता दूं कि अपना तो गाइस, इसका जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही बकवास है। तो हम लोग इसे कैसे हम लोग बढ़ाए। तो गाइस, आपको सिंपली से इस वीडियो को क्लिक करना है। करने के बाद आपको ये साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। करने के बाद आपको इसे 200% कर देना है। करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है। करने के बाद आपको एक्सपोर्ट कर देना है। सिंपली से ये गाइस एक्सपोर्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। और गाइस, अभी तक गिव में पार्टिसिपेट नहीं किया तो गिव में पार्टिसिपेट ज़रूर से ज़रूर कर लेना। और गाइस, जो लोग पेटीएम नंबर डालोगे, गाइस मैं किसी को फ़ोन नहीं करने वाला। मेरे नाम से कोई भी अगर फ़ोन करे तो वो फेक होगा ज़रूर। तो गाइस, ये जो अपना जो है एक्सपोर्ट हो जा रहा है, होने के बाद आपको करना क्या होगा, सिंपल से आपको इसे बैक करना है। करने के बाद आपको वापस प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। 16:9 का आपको रेशियो लेना है। लेने के बाद आपको वो जो एक्सपोर्ट इमेज है उसको आप वापस क्लिक करना है। करने के बाद वापस आपको जैसे प्रोसेस है वैसे ही करना पड़ेगा। 200% बढ़ाना पड़ेगा। देखिए गाइस, इसी तरह से आप लोगों का जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़ जाएगा और बहुत अच्छा हो जाएगा। चलेगा गाइस, अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना। चलिए, मिलते हैं अगली वीडियो में।